हेलो दोस्तों, आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। वॉच लाए हैं, आज कॉम्बो वॉच लाए हैं, आप लोग देख सकते हैं। आज जिसका हम लोग अनबॉक्सिंग करने वाले हैं, इसका प्राइस है लगभग 150 रुपये। 2 वॉच दिया है, कॉम्बो वॉच। आप लोग को अच्छा लगा होगा तो आप लोग खरीद सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक हम दे चुका हूँ, आप लोग को ज़रूरत है तो खरीदिए। अच्छा वॉच है, देख सकते हैं। ये अच्छा लगा वीडियो। और ये मैं वॉच खरीदा हूँ शॉप्सी से। इसका प्राइस 2 वॉच का प्राइस इसका 150 रुपया है। आप लोग कमेंट करना ना भूलिएगा, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। आप लोग को पसंद आया हो वीडियो तो आप लोग ज़रूर कमेंट करिएगा, क्योंकि ये वीडियो मैंने आप लोग के लिए बनाया, क्योंकि आप लोग भी मतलब कि नॉर्मल वॉच खरीदना चाहते हैं या मतलब कि सस्ते में खरीदना चाहते हैं तो देख ले। 2 वॉच है।